यूके 07 राइडर ये बंदा इतना पैसों के लिए गिर चुका है ना कि ये कहीं हेल्थ जोन तक पहुंच चुका है। जी हाँ गाइस, एक वीडियो में आने के लिए इसने पूरा 5 वीडियो बना दिया। इसके पास ब्लॉगिंग के लिए कुछ बता नहीं है। ये पहले राइडिंग करता था, पर राइडिंग छोड़ के अब ये हिलाने बैठ चुका है ब्लॉगिंग को। ये बंदा चाहता है दही को घी, घी को छाछ, छाछ को दूध बनाना। ये नहीं हो सकता। ये अपनी बहन को भी यहाँ पे ले लेता है वीडियो में, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर रील के डिस्क्रिप्शन में लिखता भी नहीं है दिस इज माई सिस्टर, ऐसा नहीं लिखता। उसके पास लव वाले सॉन्ग भी डाल देता है, और लास्ट में थंबनेल भी डाल के इस लड़की को यहाँ पे एंड पे छोड़ना पड़ा। अरे बहनचोद, तू पागल है? सुन रहा है? ये तू कर क्या रहा है? तेरी बहन है वो, समझ रहा है तू? यार आज के लिए इतना ही समझाना था। अगर समझे हो तो लाइक मारो और सब्सक्राइब जरूर से मार देना। पार्ट 2 ला दूंगा।